ओके, सो इसमें कैसा है, 3 जो स्क्रूज़ होते हैं, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे मेन स्क्रू, और ये 2 जो फ्लैप्स के स्क्रू होते हैं, जो एग्ज़ॉस्ट को होल्ड करते हैं। ये 2 स्क्रूज़ जो होते हैं वो आप दूसरे जो एग्ज़ॉस्ट लोगे उसका इस तरफ यहाँ पे लग जाएगा। इसके इनबिल्ट आते हैं नट्स, वो मैं दिखा दूँगा आपको। फ़िलहाल ये वाले स्क्रूज़ खोलते हैं। इनको खोलने के लिए आपको अराउंड 13 या 12 नंबर के जो हैं स्पैनर्स लगेंगे। मैं रैचेट यूज़ कर रहा हूँ, तो आप 13 का या 12 का सॉकेट यूज़ कर सकते हो। आपको 2 लगेंगे क्योंकि पीछे से आपको होल्ड करना पड़ेगा। ये एक बार खुल जाएगा, उसके बाद फिर आप इसको इसके अंदर जो नट होता है उसके अंदर रबर होता है। उसके बाद आप ये जो पाइप क्लैंप है वो खोल सकते हो। इसको खोलोगे और ये सब 12 में और 13 में हो जाएंगे। फिर धीरे से ऐसे आप बस पुल कर लो। दूसरी तरफ भी सेम चीज़ करनी है, मेन नट खोलना है, और इधर का जो क्लैंप है मैंने ऊपर की तरफ लगा दिया था और नीचे ही होता है। सो सेम चीज़, क्लैंप खोलो, नट खोलो, और अपना एग्जॉस्ट आप पुल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसमें। सो ये जो नट देखोगे ना आप, इसमें जो होता है रबर के 2 प्लेट्स होते हैं। सो ये आपको संभाल के रखना है, ये एक बार मेरा खो गया था। सो 2 प्लेट्स होंगी, एक उस तरफ है और एक जो है नट पे है, तो वो सैंडविच की तरह हो जाती है। और इसको भी हम धीरे से पुल कर लेंगे। बिना एग्जॉस्ट के बाइक की आवाज़ कुछ इस तरह से आती है। ओके, सो अब हम अपने एग्जॉस्ट लेंगे। ये इसका क्लैंप है, जो नोज़ल क्लैंप बोलते हैं इसे, पाइप क्लैंप भी बोलते हैं। सो ये इस तरफ से यहाँ पे कवर पे लग जाता है। सो कवर भी इंटैक्ट रहता है और क्लैंप भी लग जाएगा। सो अभी मैं वापस रैचेट से ये खोल देता हूँ प्लेट्स। ये प्लेट्स खोल के सेम प्लेट्स ही यूज़ करनी है, कोई एडिशनल प्लेट्स नहीं आती पावर रेंज में, एडिशनल बोल्ट्स भी नहीं आते। सो ये वाले ही बोल्ट्स यूज़ करने हैं आपको, जो आपके सुपर मीटियोर के हैं। काफ़ी अच्छे बोल्ट्स हैं APL के। और आप जो है इनको थोड़ा सा WD-40 लगा के साफ़ कर सकते हो, या तो आप ऐसे ही स्पैनर से खोल सकते हो। रैचेट से काम जल्दी हो जाता है, सो आई प्रेफर यूजिंग अ रैचेट। इन पे लिखा होता है LH और RH, सो आपको पता चलेगा ये राइट हैंड है और ये लेफ़्ट हैंड है, और इस तरह से लगाने होते हैं फ्लैप्स। एग्जॉस्ट के ऊपर भी लिखा है RH, सो आपको पता है कि ये राइट हैंड साइड पे जाएगा। सो कन्फ्यूजन की कोई गुंजाइश नहीं है। और
ये प्लेट्स जो हैं उसको यहाँ पे लगाना है। सो नीचे इनमें आते हैं ऐसे ब्लॉक्स जिसमें इसको नीचे अंदर आप डाल दोगे तो एडजस्टर्स आप एडजस्ट कर सकते हो, और सेम नट्स को लेके आप उसको इसके अंदर लगा सकते हो। इसमें स्क्रूज़ हैं, थ्रेड्स हैं इसमें, तो ये ऑटोमेटिक जस्ट लाइक बैटरीज़ में होता है वैसे आ जाएगा। और आप ऐसे अलाइन भी कर सकते हो, क्योंकि ये एग्जॉस्ट थोड़े पतले हैं तो आप थोड़ा सा इसको बोल्ट पूरा मत कसना, और अगर आपके पास थ्रेड लॉकर है तो थ्रेड लॉकर भी लगा सकते हो। दैट विल बी आइडल। मेरे पास है बट मैं अभी ऊपर नहीं जा रहा फर्स्ट फ्लोर पे, सो मैं अभी फ़िलहाल WD लगा के कर रहा हूँ, क्योंकि मैं काफ़ी एग्जॉस्ट काफ़ी बार खोलता रहता हूँ। तो मैं अभी थ्रेड लॉकर नहीं लगा रहा, बट थ्रेड लॉक लगाने से अच्छा होता है। आई थिंक थ्रेड लॉकर यू कैन यूज़ द रेड वन, लॉक टाइट का आता है, वो अच्छा रहता है। वाइब्रेशन से ये निकल नहीं सकते, बट इट्स नॉट ऑप्शनल, बट लगाना अच्छा रहता है। ओके, सो अब हम इसको धीरे से अंदर पुश करेंगे और थोड़ा सा पीछे लेके, क्योंकि ये पीछे की तरफ आएगा जो उसका फ्लैप है, और फिर आप जो है फटाफट से अपना स्क्रू लगा सकते हो अंदर की तरफ। इसमें भी यही जो मैं मेंशन कर रहा था, रबर आती है इसमें। मैं इस तरफ से दिखा देता हूँ आपको किस तरह से रहेगा इसका टाइटनिंग मैकेनिज़्म। एक मिनट। थोड़ा आपको जिगजैग मोशन करना होगा, सो आपका बोल्ट ठीक से अंदर फिट हो जाएगा। सो डोंट बी शाय, थोड़ा जिगजैग कर लोगे तो कोई पाइप में डैमेज नहीं होगा। और फिर अगेन आप जो है जिस तरह से खोला था उस तरह से आप उसको वापस बंद कर दोगे। आप देख रहे हो सैंडविच हो रहा है दोनों के बीच में। सो इसको आप थोड़ा सा ज़्यादा टाइटन कर लोगे तो कुछ नहीं होगा। वैसे आइडली इस पर टॉक व्रेंच यूज़ करना चाहिए, बट मैं ये स्पैनर व्रेंच यूज़ कर रहा हूँ, बिकॉज टॉक व्रेंच मेरा एक दोस्त ले गया है। सो बट आइडली टॉक व्रेंच ही यूज़ करना चाहिए। मैं डिस्क्रिप्शन में कितना न्यूटन मीटर है वो डाल दूँगा इसका बोल्ट्स का। वैसे मैनुअल में भी लिखा हुआ है। इन बोर्ड्स में वैसे नहीं चाहिए होती टॉक व्रेंचिंग, बट जो भी मेजर आइटम्स हैं बाइक के उसमें टॉक व्रेंच लगाना चाहिए। उस पर भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि आई थिंक इंडिया में टॉक व्रेंचिंग इज़ वेरी अंडररेटेड। उसको ज़्यादा कंसिडर नहीं किया जाता। आई थिंक रॉयल एनफील्ड की फैक्ट्रीज़ जहाँ पे वो प्रोड्यूस होती है वहाँ पे वो लोग यूज़ करते हैं, बट मोस्टली मैंने मैकेनिक्स को टॉर्क फ्रेंचेस रॉयल एनफील्ड में तो एटलीस्ट यूज़ करते हुए देखा नहीं है। एनीवे, कमिंग बैक टू द टॉपिक, सो मैंने ये आप अगर चाहो तो अलाइन करके इसको लगाने से पहले भी टाइट कर सकते हो, या तो मेरे तरह थोड़ा मुश्किल काम कर सकते हो। मैंने लगाने के बाद टाइट कर रहा हूँ, बट आइडियल सिचुएशन यही है दैट आप जो है लगाने से पहले टाइट करो इसको। मैं बीच में बोलना नहीं चाह रहा, आई जस्ट वांट यू टू एंजॉय द रैचेट साउंड्स। ओके, सो आप यहाँ नोटिस करोगे कि यहाँ पे अलाइनमेंट प्रॉब्लम है, और मैंने ये पार्ट स्किप नहीं किया वीडियो में बिकॉज मैं दिखाना चाह रहा था कि ये गलतियाँ होती हैं। सो हो क्या रहा है ना कि मेरा जो ये ब्लैक वाला जो फ्लैप है, ये वाला, वो थोड़ा पीछे की तरफ है, और आगे की तरफ का जो क्लैंप है वो लग नहीं रहा ठीक से। तो मैं क्या करूँगा, मैं इनके जो इसका जो क्लैंप है
जिस पे एग्जॉस्ट माउंटेड है वो ढीले कर रहा हूँ। और एक मिनट, ये मैंने बोला ना मुझे मुश्किल काम करना अच्छा लगता है। मैंने टाइट कर दिया था एक्सीडेंटली। ये दो जो हैं ऊपर के बोल्ट्स आप हल्के से ढीले रखो, जबकि मैं वीडियो में बोल भी रहा था कि ये ढीले कर रखने हैं, पर शायद दिमाग से निकल गया, मैंने टाइट कर दिए। ढीले रख के आप क्या है ना कि आप करोगे तो आप ये एडजस्ट कर पाओगे आराम से। अब अंदर बैठा है, अब मैं इसका ये एडजस्ट कर सकता हूँ आगे पीछे इस तरह से। अब मेरा बोल्ट ठीक से जाएगा, बिकॉज़ पहले क्या था, मेरा एग्जॉस्ट ठीक से आगे के क्लैंप में बैठ नहीं रहा था। अब बैठ रहा है, और जस्ट लाइक दैट थोड़ा जिगजैग मोशन में आप इसको करोगे तो बोल्ट लग जाएगा। अगर आप खुद ही एग्जॉस्ट कर रहे हो तो बहुत शांति से कीजिएगा, बहुत अच्छे से अलाइन करके कीजिएगा। मैं मोस्ट प्रॉब्ली हर 15 दिन एग्जॉस्ट खोलता हूँ, बाइक खोलता ही रहता हूँ इधर उधर। अगर मेरे से कुछ इसमें जल्दबाजी हो रही है तो वो एक्सक्यूज़ कर दीजिएगा, बट आप जब अगर करो तो बहुत ध्यान से देख के करना कि सारे जो चीज़ें हैं वो बढ़िया अपनी अलाइनमेंट में बैठ रही हैं। जैसे ये रबर के गैस्केट्स हैं या रबर के जो पैड्स हैं वो ठीक से बैठ रहे हैं कि नहीं, ठीक है। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि अगर आपके पास रैचेट नहीं है तो स्पैनर से भी आप काम कर सकते हो। थोड़ा सा स्लो हो जाता है काम, बट कर सकते हो। आपको सिर्फ 2 स्पैनर्स चाहिए, सेम नंबर के 12 नंबर के स्पैनर चाहिए। कभी कभी 13 नंबर के भी चले जाते हैं, बट 12 आई थिंक मैंने रॉयल एनफील्ड में मैक्सिमम चीज़ों में देखा है कि 12 नंबर और 10 नंबर काफ़ी प्रोमिनेंट रहता है। आई थिंक टूल किट में भी 12 नंबर है, बट आपको 2 चाहिए होंगे। अब जो है मैं ये फ्लैप्स टाइट कर दूंगा, बिकॉज अलाइनमेंट ठीक से आ गया है। जस्ट लाइक आई मेंशन, आप इनको पहले भी कर सकते हो टाइट। आपको सिर्फ वो मेन बोर्ड लगाना रहेगा। एग्जॉस्ट इंस्टॉल होने के बाद एक बार जब पहली बार आप इंस्टॉल कर रहे हो तो 5 to 10 मिनट्स तक आपको बाइक आइडल छोड़नी है, सो दैट ECU अंडरस्टैंड करे कि उसको कितना एयर देना है, कितना फ्यूल इंजेक्ट करना है। और फिर धीरे धीरे आप राइड करोगे तो वो रेशियो ECU उसको अडेप्ट कर लेगा, बट फर्स्ट टाइम थोड़ा आइडल करना है आपको। अब देखते हैं बाइक ऑन करके साउंड। ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए। थैंक्स।